जी प्रणाम। मैं आज से 15 दिन पहले आया था यहाँ पे। मेरे को खांसी बहुत ज़ोर से थी, रात को नींद नहीं आती थी, बुखार खांसी बना हुआ था। तो मैं 10 दिन रुके गया। 4 दिन तक तो मेरे को यहाँ भी नींद नहीं आती थी, रात को जो खांसी आती बाहर चला जाता था। गुरुजी बोले धीरे धीरे हुई, तो मैंने मूली खाई, गाजर का, प्याज का, अदरक का रस पिया, अजवाइन का रस बना पिया। अब मेरी बिल्कुल खांसी बिल्कुल ठीक है और मैं एकदम स्वस्थ हूँ। चलिए बहुत अच्छा, खांसी ठीक हो गई। अब खांसी की दवाई खाते खाते हम अस्थमा बना लेते हैं अपने अंदर। खांसी की दवाई खा खा के अस्थमा बना लेते हैं। बैल मुझे मार, खाम खाम में फिर अस्थमा की दवाई शुरू हो जाती। ऐसे सारी उम्र दवाइयाँ खाते रहते।